सबसे पहले ये लड़की संतरे को कुछ इस प्रकार काट लेती है और जैसे ही इसको हाथ से दबाती है तो आप लोग देख सकते हो संतरा कितनी आसानी से खिल चुका है। इसके बाद ये लड़की सेब को चाकू की मदद से कुछ इस प्रकार काट लेती है और फिर इस साइड से भी कुछ कट मार देती है। अब आप लोग देख सकते हो सेब कितनी आसानी से अलग अलग हिस्सों में कट चुका है, लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग पागल कर सकता है। लेकिन वो देखने से पहले आपके सामने दो चीज, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ शराब। आप किसको पसंद करोगे? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद, ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में ये लड़की इस तरबूज में सिक्के की मदद से कुछ इस प्रकार छोटे छोटे कट लगा देती है और जैसे ही इस पर हाथ से कुछ इस प्रकार मारती है तो आप लोग देख सकते हो तरबूज एकदम से कट चुका है।